साथियों, खांसी को ठीक करने का घरेलू उपाय आज आपको बता रहा हूँ। खांसी वैसे 3 प्रकार की होती है। सूखी खांसी, काली खांसी और कफ खांसी। इनमें से कोई सी भी खांसी अगर है और आप ठीक करना चाहते हैं और बहुत परेशान है खांसी से, उसके लिए घरेलू उपचार क्या है? बहुत ज़बरदस्त उपाय है, घरेलू उपाय है। क्या करना है? 7-8 काली मिर्च लेनी है, उसका पाउडर बना लेना है अच्छे तरीके से और उसमें 1-1.5 चम्मच शहद का मिला करके दिन में 3 से 4 बार अच्छे तरीके से अपने धीरे-धीरे चाटना है। बहुत जल्दी आपकी तीनों खांसियों में कोई सी भी खांसी है, बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। इसी तरीके की ज़्यादा जानकारी लेने के लिए आप मुझे संपर्क कर सकते हैं मोबाइल नंबर पे। धन्यवाद।